हेलो गाइस, कैसे हो? सब ठीक ठाक एकदम मस्त हो गया। अभी खंबे के पास जो लोग काम कर रहे थे मैं उनके पास आ गया, कुछ बातें की और वीडियो भी शूट कर लिया। उनको पता नहीं चला। ट्रैक्टर लेके आया था मैं नियम की पेटी को खींचने के लिए। ये भी ट्रैक्टर यहाँ फंस गया। नियम की पेटी बहुत भारी थी, इसीलिए अभी ट्रैक्टर के पास लिफ्ट पर नियम की पेटी को लगाया है और वीडियो बना रहा है मन्नू सर। और अभी ले जा रहे हैं हम 10 बीघा दूर। ये मैच ट्रैक्टर था यहाँ पर। और बताना वीडियो कैसा बना।